लर्न विद ढींगरा को सब्सक्राइब करें, अपने बच्चे के जीवन में ज्ञान का प्रकाश फैलाएं। नमस्कार बच्चों, आज की इस वीडियो में हम करेंगे पक्षियों के नाम। पक्षी मतलब बर्ड्स। पक्षी उड़ने वाले जीव हैं और पक्षी है तो आकाश जिंदा है। पक्षी जब आकाश में उड़ते हैं तो बहुत ही मनोहर दृश्य उपस्थित होता है और पक्षियों के जो रंग हैं उनके तरफ सभी लोग आकर्षित होते हैं। शाम के समय और सुबह के समय जब पक्षियों की आवाज़ें आती हैं तो बहुत ही मनोहर लगती हैं और दिल को सुनना, कानों को सुनना उन्हें बहुत ही अच्छा लगता है। तो आज हम जानेंगे कुछ पक्षियों के नाम और उनसे जुड़ी कुछ रोचक जानकारी। पहला पक्षी है मोर। म को छोटे ओ की मात्रा और र, मोर, जिसे हम इंग्लिश में पीकॉक बोलते हैं। यह नीले और हरे रंग का होता है और यह हमारा राष्ट्रीय पक्षी है। ये तो सब बच्चों को पता होगा कि हमारा नेशनल बर्ड, राष्ट्रीय पक्षी मोर है। और जब बारिश होती है तो जब ये अपने पंख फैलाकर नाचता है तो बहुत ही सुंदर दिखता है। और जो मोर की उम्र होती है वह 10 से 25 साल तक होती है। दूसरा पक्षी है तोता। ता को छोटे ओ की मात्रा और ता को बड़े आ की मात्रा। ता बहुत सारे रंगों में होता है। हरा तो आपने सबने देखा ही होगा, इसके अलावा भी इसके बहुत सारे रंगों में यह होता है। और जो तोता है, पैरट है, जिसे हम इंग्लिश में पैरट कहते हैं, इसकी उम्र 50 साल तक होती है। अगला पक्षी है उल्लू। ऊ छोटा ऊ, आधा ल, ला को बड़े ऊ की मात्रा, उल्लू, जिसे हम इंग्लिश में आउल कहते हैं। उल्लू ऐसा प्राणी है जो रात में देख सकता है और यह बहुत ही बुद्धिमान जीव है। उल्लू की जो आंखें हैं वो हमेशा एक ही दिशा में टिकी रहती हैं, वह इधर उधर नहीं घूमती। और उल्लू की उम्र लगभग 4 साल होती है। अगला पक्षी है बतख। ब त ख, बतख, जिसे हम इंग्लिश में डक कहते हैं। यह एक बहुत ही छोटा और सुंदर पक्षी है और यह अपना पूरा जीवन पानी में ही गुजारता है। बतख की उम्र 8 से 10 साल होती है। अगला पक्षी का नाम है चील। चा को बड़े ई की मात्रा और ल, चील, चील, जिसे हम इंग्लिश में ईगल कहते हैं। चील की नजरें बहुत ही पैनी होती हैं। यह बहुत दूर से अपने शिकार को देख लेता है। चील की चोंच काली और पैर नीले होते हैं। चील की उम्र लगभग 15 से 20 साल होती है। अगले पक्षी का नाम है कबूतर। कबूतर, जिसे हम इंग्लिश में पीजन कहते हैं। कबूतर शांति का प्रतीक है और पिछले जमाने में संदेश को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने के लिए कबूतर का ही प्रयोग किया जाता था। कबूतर की उम्र लगभग 3 से 5 साल होती है, लेकिन अगर इन्हें हम अच्छे से केयर करें और इन्हें अच्छे से खाना पीना मिलता रहे तो इनकी उम्र इससे भी ज़्यादा हो सकती है। अगले पक्षी का नाम है मुर्गी। माँ को छोटे ऊ की मात्रा, र, गी, मुर्गी। र का साउंड दोनों के बीच में आ रहा है तो रा की मात्रा अगले वर्ण पर लगेगी। मुर्गी, जिसे हम इंग्लिश में हैन कहते हैं, यह एक घरेलू जीव है जो अंडे देती है और जैसे जैसे मुर्गी की उम्र बढ़ती है वैसे वैसे उसके अंडों का साइज भी बढ़ता जाता है। मुर्गी की उम्र अगर कम है तो वह छोटे साइज का अंडा देगी। मुर्गी की उम्र अगर ज़्यादा है तो वह बड़े साइज का अंडा देगी और मुर्गी की उम्र लगभग 15 से 16 साल होती है। अगले पक्षी का नाम है हंस। ह, आधा न, इसलिए ऊपर बिंदी और स, हंस, जिसे हम इंग्लिश में स्वान कहते हैं। यह बहुत ही सुंदर पक्षी होता है।
यह सफेद और काले रंग का होता है और इनकी उम्र लगभग 20 से 30 साल होती है और यह मछलियों को खाते हैं। अगले पक्षी का नाम है कोयल। क को छोटे ओ की मात्रा य और ल। कोयल हम इंग्लिश में कुकू कहते हैं। इसकी आवाज बहुत ही मधुर होती है और कोयल कभी भी अपना घोंसला नहीं बनाती। यह दूसरे पक्षी के घोंसले में जाकर अपने अंडे देती है। कोयल की उम्र 5 से 6 साल तक होती है। अगले पक्षी का नाम है बुलबुल। बा को छोटे ऊ की मात्रा ल। बा को छोटे ऊ की मात्रा ल। बुलबुल, जिसे हम इंग्लिश में नाइटिंगेल कहते हैं। बुलबुल एक छोटा पक्षी है जो बहुत ही मधुर आवाजें निकालती है। ऐसा पक्षी है जो 200 धुन निकाल सकता है और इसकी उम्र लगभग 2 साल होती है। अगले पक्षी का नाम है चकोर। च का को छोटे ओ की मात्रा र। चकोर, इंग्लिश में पार्ट्रिज कहते हैं। यह पाकिस्तान का राष्ट्रीय पक्षी है। चकोर हमेशा चांद की तरफ देखता रहता है। पूरी रात वह चांद को ही देखता है। अगले पक्षी का नाम है राम चिरैया। को बड़े आ की मात्रा म। चिरैया, च को छोटे ई की मात्रा, र को बड़े ए की मात्रा, या को बड़े आ की मात्रा। राम चिरैया, जिसे हम इंग्लिश में किंगफिशर कहते हैं। यह एक छोटा पक्षी है जो देखने में बहुत ही सुंदर होता है। इसकी चोंच बड़ी और लंबी होती है। तो ये थे कुछ पक्षियों के नाम और उनसे जुड़ी जानकारी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, करें और साथ ही दूसरे पेरेंट्स और इसके साथ शेयर करें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।